जय भारत भूमि, जय आयुर्वेद। आज मैं एक बड़ा ही अचूक फार्मूला लेके आया हूं। मेरे भी जीवन में जब भी कभी खांसी रूपी समस्या ने दस्तक दिया तो मैंने इसका इस्तेमाल भरपूर किया, अपने बच्चों को करवाता हूं। जो भी मेरे जानने वाले हैं, अगर मेरे यहाँ कुछ पूछने के लिए आते हैं तो मैं उनको जरूर बताता हूँ। कितनी भी भयंकर खांसी की समस्या हो, अरे यहाँ तक कि अगर काली खांसी भी आ गई है तो उसको भी एक 101% इसको ये खत्म करके रख देगी। और बहुत ही मूल्यवान चीज तो है, लेकिन इतना भी मूल्यवान नहीं है कि आप इसको खरीद ना पाए। इसके गुण जो है वाकई मूल्यवान है, लेकिन इसकी प्राइस जो है बहुत ही कम है। आप चाहे तो हमेशा अपने घर में इसको आप रख सकते हैं, इतनी बढ़िया है। तो कितनी भी भारी विकराल रूप में खांसी की समस्या व्याप्त है तो आपको करना क्या है कि सौंफ ले लीजिए और अंजीर आप जानते हैं, पंसारी की दुकान पे जाएंगे तो आपको आराम से मिल जाएगी। सौंफ और अंजीर, 1 चम्मच सौंफ ले लीजिए और 1-2 दाना अंजीर ले लीजिए। अच्छे से इसको चबाइए, इसको अच्छे से चबाइए और चबा के निगल जाइए। आप देखेंगे कि खांसी से आपको धीरे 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 निजात मिलने लगेगा। फेफड़े पे जो बलगम जमा हुआ है छट छट के वो बाहर निकल जाएगा। तो जिन भाइयों जिन बहनों को अगर यह समस्या है तो जो मैंने फार्मूला बताया है इसका इस्तेमाल करें और अपने के चुस्त दुरुस्त मस्त मुस्कुराते रहें। इसी के साथ मैं आप लोगों से विदा लेना चाहूंगा। जय भारत भूमि, जय भारत।